ये 39 का पैनल है, 4 कप वाला LC39 देख सकते हो। ये जो 39 का पैनल है, इसमें मैंने ये प्ले करके रखा है, इसमें मतलब पॉज किया हुआ वीडियो प्ले करके, क्योंकि इसमें ये लाइन दिखानी है आपको। ये जो लाइन है 1 2, यहाँ पे काफ़ी सारी लाइन है, ये दिख रहा है। तो इसके ये जो कॉप है ये ख़राब हुआ है, देख सकते हैं जला हुआ है, बहुत हीट भी मार रहा है। ये उंगली अगर इस पे रखेंगे तो ये गर्म होता है, बहुत जोर से चटका लग जाता है, देख सकते हैं। ये सारी लाइन इस पे है। तो अभी निकल के इसकी जगह न्यू कॉप बिठाना पड़ेगा, तब ये लाइन है, ये सारे ये जो है ये जाएगी और अपना पैनल ओके हो जाएगा। तो चलो हम मशीन पे आते हैं। तो पहले इसको हटाना पड़ेगा, ये वाले कॉप को, फिर उसकी जगह दूसरा न्यू कॉप इंस्टॉल हो जाएगा। तो चलो दिखाते हैं। ये हमने कॉप को हटा दिया है और ये एसिड से क्लीन किया हुआ है। तो अभी हमें ये मशीन पे रखना पड़ेगा और उसके बाद बॉन्डिंग करना पड़ेगा। यहाँ पे बैठेगा अभी, चलो दिखाता हूँ। तो यहाँ पे रख दिया है ये पैनल। यहाँ पे ऐसा लगाने के बाद यहाँ पे I2 सेट हो जाएगा। तो मैं पहले सेट करता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये यहाँ पे I2 सेट हो गया है, देख सकते हो। यहाँ पे कॉप लगा है, अभी वहाँ पे बैठेगा, जैसे कि आपको ये देख रहे हो, यहाँ पे सेट हो चुका है। देख सकते हो ये अपना प्री बॉन्डिंग हो गया है। अभी हेड कूल देना पड़ेगा। अभी अपना ये परफेक्ट बॉन्डिंग हो जाए, लाइन टू लाइन में। बॉन्डिंग मशीन होने से काम होता है ऐसा नहीं है, वो काम करने के लिए आना भी चाहिए, बहुत ज़रूरी बात है। अभी क्या हो रहा है, हर कोई बॉन्डिंग मशीन ले रहा है, लेकिन वो काम उनको प्रॉपर नहीं समझ में आ रहा है। और करने के लिए वो काम तो समझना पड़ेगा ना पहले को, क्या है क्या नहीं है।
तो एक्सपीरियंस 5 साल का है, तो ये बहुत कुछ सीखता है उसमें, क्या करना है क्या नहीं। ये यहाँ पे अभी लेके आया हूँ, ये सेट किया है, अभी हम देखते हैं लगा के।